ये जो बड़े हॉस्पिटल्स हैं इनमें इतने सारे जो बच्चे हैं ना, दे नीड अ लॉट ऑफ केयर फ्रॉम अस, बिकॉज जो बच्चे हैं एक तो वो पहले ही उस इलाके के बच्चे बहुत मासूम होते हैं, आपको पता है पहाड़ी इलाकों के, उनका इतना एक्सपोजर नहीं है, तो वो दे आर वो तो लॉस्ट, दे आर लॉस्ट बिकॉज बेचारे बच्चे स्कूल गए हैं, जो सर्वाइवर्स हैं दे डोंट नो उनके पेरेंट्स किधर हैं, उनकी फैमिलीज किधर हैं, तो वो बच्चे अजीब से ही एक उसके अंदर हैं, एक स्टेट ऑफ माइंड में है, तो दे नीड सम स्पेशल केयर। हम अगर सब लोग जितने इस्लामाबाद रावलपिंडी में खासतौर पे रहते हैं और जो लाहौर कराची से आ रहे हैं, अगर वो वॉलंटियर करने, जिस तरह ज़िंदगी ट्रस्ट है शहजाद का, अगर ये उनके साथ या और जो ट्रस्ट हैं और जो गवर्नमेंट की टीम्स काम करें, इनके साथ नहीं वॉलंटियर करने उधर जा सकते, तो अगर वो बच्चों की अगर केयर करें तो डैट विल बी रियली गुड।